بسم الله الرحمن الرحيم الدرس السادس چھٹا سبق مرکب تام آج ہم مرکب تام کے بارے میں پڑھیں گے مرکب تام کی تعریف صفحہ نمبر 6 میں گزر چکی ہے اسی کو جملہ مفیدہ اور کلام بھی کہتے ہیں جملہ مفیدہ کا اگر پہلا جز اسم ہو تو جملہ اسمیہ کہلاتا ہے اور اگر پہلا جو فعل ہو تو جملہ فعلیہ مثال حذف ذیل ہے جملہ اسمیہ جیسے الولد قائم لڑکا کھڑا ہے یا الولد یقوم لڑکا کھڑا ہوتا ہے فاطمہ تو جالسۃ فاطمہ بیٹھی ہے یا فاطمہ تو تجلس فاطمہ بیٹھتی ہے یہ سب جملہ اسمیہ ہے کیونکہ ان کا پہلا جز اسم ہے جملہ فعلیہ جیسے قام الولد لڑکا کھڑا ہے یا یقوم الولد لڑکا کھڑا ہوتا ہے یہ سب جملہ فعلیہ ہیں کیونکہ ان کا پہلا جز فعل ہے جملہ فعلیہ کا بیان درس نمبر 7 میں آئے گا تو آپ اتنا تو سمجھ چکے ہوں گے کہ مرکب تام تو ہم اس کی پہلے جو ہے یہ پڑھ چکے ہیں تعریف کہ جس سے کوئی فائدہ پہنچے یا اس کا آسان یہ کہیے کہ ہم جو ہے پچھلے مرکب ناقص پڑھ کر آئے ہیں مرکب ناقص میں موصوف صفت اور مضاف مضاف الیہ تو اس سے جو ہے صرف مضاف مضاف الیہ اور موصوف صفت کہہ دینے سے مکمل جملہ نہیں ہوتا تھا جیسے مضاف مضاف الیہ لڑکے کا باپ یا پلنگ کا یا جیسے پلنگ کی چٹائی وغیرہ یہ مرکب ناقص تھے صرف اتنا بول دینے سے یہ جملہ جو ہے مکمل نہیں ہوتا تھا لیکن اگر ہم کہیں کہ پلنگ کی چٹائی کالی ہے تو اس سے جو ہے فائدہ تامہ پہنچتا ہے اور اگر یہاں پہ آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ جملہ جو ہے مرکب تام دو قسم کا ہوگا یا تو فعلیہ ہوگا یا اسمیہ ہوگا اسمیہ وہ ہوگا جس کا پہلا جز اسم ہو اور فعلیہ وہ ہوگا جس کا پہلا جز فعل ہو اور مثال جو ہے آپ کو دی گئی کہ کام الولد یہ فعل کی مثال اور الولد کاما یہ اسمیہ کی مثال پھر آپ بتا رہے ہیں جملہ اسمیہ مبتدا و خبر کہلاتا ہے اس کے پہلے جز کو مبتدا اور دوسرے کو خبر کہتے ہیں الولد قائم میں الولد مبتدا اور قائم خبر ہے اور اسی طرح الولد یقوم میں الولد مبتدا یقوم اس کی خبر ہے اب یہاں پہ حاشیہ میں بتا رہے ہیں الولد یقوم میں الولد یقوم کا فاعل نہیں ہے کیونکہ عربی میں فاعل فعل سے پہلے نہیں آتا بلکہ ہمیشہ فعل کے بعد ہی آتا ہے اس لیے یہاں یقوم کا فاعل خود اس کی ضمیر ہوگی جو الولد کی طرف لوٹتی ہے اور الولد کو مبتدا کہا جائے گا اس کی ترکیب اس طرح ہوگی کہ الولد مبتدا اور یقوم فعل اپنی ضمیر فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ ہوا اور جملہ فعلیہ ہو کر پھر الولد مبتدا کی خبر ہوا اسے اچھی طرح ذہن نشین کر لینا چاہیے مبتدا طلبہ کو اکثر اس میں غلط فہمی ہوتی ہے یہاں پہ آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اس کی ترکیب کے تعلق سے کہ الولد قائمن اس کی ترکیب اس طرح ہوگی کہ الولد مبتدا قائمن اس کی خبر پھر بتا رہے ہیں الولد یقوم تو الولد یقوم میں الولد تو مبتدا ہوگا اور یقوم اس کی خبر ہوگی اور الولد یہ یقوم کا فاعل نہیں ہوگا بلکہ یہ مبتدا ہوگا اور اس کی ترکیب اس طرح کریں گے الولد مبتدا یقوم فعل ہوا ضمیر اس کے اندر فاعل جو راجع ہے ولد کو فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی ولد کی پھر کہہ رہے ہیں مبتدا عموماً معرفہ اور خبر عموماً نکرا ہوا کرتی ہے یہاں بتا رہے ہیں کہ مبتدا جیسے یہاں پہ مثال دی گئی الولد قائمن تو دیکھیے الولد جو ہے یہ معرفہ ہے اور معرفہ کی پہچان جو ہے ہم پیچھے پڑھائے ہیں تو اس میں الولد میں ال جو ہے یہ معرفہ کی پہچان ہے اور کہہ رہے ہیں خبر عموماً نکرا ہوا کرتی ہے جیسے دیکھیے الولد قائمن میں جو قائمن اسی خبر ہے وہ نکرا ہے بخلاف موصوف و صفت کے کہ اس میں دونوں جز معرفہ یا دونوں جز نکرہ ہوا کرتے ہیں دیکھیے موصوف اور صفت میں ہم ابھی تک پڑھتے آئے کہ جیسا موصوف ہوگا اس کی ویسی صفت ہوگی موصوف اگر معرفہ ہوگا تو صفت بھی معرفہ اگر نکرہ ہے تو صفت بھی نکرہ تثنیہ ہے تو صفت بھی تثنیہ جمع ہے تو سب ساری جو چیزیں تھے ہم جو پڑھ کر آئے ہیں جو پیچھے گزر چکی ہے وہ دونوں بھی جو ہے سیم ہوتے تھے لیکن مبتدا اور خبر میں جو ہے ایسا نہیں ہوتا کہ مبتدا جو ہے عموماً معرفہ ہوتا ہے اور خبر جو ہے نکرا ہوتی ہے اس کے بعد کہہ رہے ہیں
मुब्तदा और खबर दोनों हमेशा मरफू हुआ करते हैं। क्या कह रहे हैं? मुब्तदा और खबर दोनों हमेशा मरफू हुआ करते हैं। फिर तीसरे नंबर पर कह रहे हैं, वाहिद तस्निया जमा और तस्किर तानिस में सिफत ही की तरह खबर भी अपने पहले जूस के मुताबिक हुआ करती है। आप कह रहे हैं कि पहले तो बताए कि मुब्तदा मारेफा और खबर नकेरा होगी, फिर बताया कि मुब्तदा और खबर दोनों भी हमेशा मरफू होंगे, फिर तीसरे नंबर पर एक ये कायदा बता रहे हैं कि वाहिद तस्निया जमा और तस्किर व तानिस में सिफत ही की तरह जो है खबर भी अपने पहले जूस के मुताबिक हुआ करेगी। मसलन अगर मुब्तदा वाहिद है तो उसकी खबर भी वाहिद होगी, अगर मुब्तदा तस्निया है तो खबर भी तस्निया होगी, मुब्तदा का जमा है तो खबर भी जमा होगी। और तस्नीद और तानिस के तालुक से बता देंगे कि मुजक्कर है, अगर मुब्तदा मुजक्कर है तो खबर भी मुजक्कर होगी, अगर मौनस है तो खबर भी मौनस होगी। और चौदह नंबर बता रहे हैं, ऐसे ही मुब्तदा जब किसी गैर आकिल की जमा हो तो खबर सिफत ही की तरह अमूमन वाहिद मौनस लाई जाती है, और कभी जमा मौनस भी, जैसे अकलाम समीनतुन व अकलाम समीनात। तो जिस तरह जो है मौसूफ सिफत में मौसूफ अगर जमा मुकस्सर होती तो हम उसकी जो सिफत है वो हमेशा जो है वाहिद मौनस लाया करते थे, तो उसी तरह जो है अब ये कायदा इसमें भी याद रखिए कि अगर मुब्तदा गैर आकिल की जमा होगी तो उसकी खबर भी जो है वाहिद मौनस ही लाई जाएगी, और कभी कभार जो है आप उसको जमा मौनस भी ला सकते हैं। फिर नोट, मौसूफ व सिफत मुब्तदा व खबर में ज़ाहिरी फ़र्क इस कदर है कि मुब्तदा मारफा होता है और खबर नकरा होती है, और मौसूफ व सिफत मुरक्कब तौसीफी दोनों ही मारफा या दोनों ही नकरा होते हैं। अल अकलाम तस्नियतुन समीनतुन, कलम किनती है मुब्तदा व खबर है, और अल अकलाम समीनतु या अकलाम समीनतुन कीमती कलम मौसूफ व सिफत हैं। ज़ाहिर फ़र्क के अलावा मानवी फ़र्क ये है कि पहला मुरक्कब ताम जुमला मुफीदा और दूसरा मुरक्कब नासी जुमला गैर मुफीदा है, जिससे कोई पूरी बात समझ में नहीं आती। ये बात जो है इसका खुलासा ये है कि मौसूफ सिफत दोनों तो एक तरह की नज़र आएंगी आपको, और दोनों के कायदे एक ही जैसे हैं, लेकिन सिर्फ सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि मौसूफ और सिफत ये दोनों भी जो है मारिफा, अगर मौसूफ मारिफा है तो सिफत भी मारिफा होगी, नकेरा है अगर मौसूफ तो सिफत भी नकेरा होगी। लेकिन बखिलाफ मुब्तदा और खबर के, मुब्तदा हमेशा जो है मारिफा होगी और खबर जो है उसकी नकेरा होगी। और ये भी बता रहे हैं कि मौसूफ सिफत जो है मुरक्कब नाकिस है और मुब्तदा और खबर मुरक्कब ताम है। आप तमरीन देखिए, तमरीन में जो है आप समझ जाएंगे इसकी प्रैक्टिस। तमरीन नंबर 29, उर्दू में तर्जुमा करो। अल वलदु बासिमुन, अल वलद यानी लड़का यह मुब्तदा है, बासिमुन यह उसकी खबर है, बासिम का मायने होता है मुस्कुराने वाला। तो इसका तर्जुमा देखिए इस तरह करेंगे, अल वलदु मुब्तदा यानी लड़का, बासिमुन मुस्कुरा रहा है उसकी खबर, लड़का मुस्कुरा रहा है। अश्शम्सु मुशरिका, मुशरिका का मायने होता है रोशन, चमकना रोशन होना। तो अश्शम्सु मुब्तदा मुशरिका उसकी खबर, तर्जुमा होगा आफ्ताब यानी सूरज रोशन है या चमक रहा है। अलमाऊ राइक, अलमा यानी पानी, मुब्तदा राइक उसकी खबर, राइक का मायने होता है खुशगवार, तर्जुमा होगा पानी खुशगवार है। अल हवाऊ नकियुन, अल हवा मुब्तदा नकियुन उसकी खबर, हवा नकी यानी साफ, हवा यानी हवा और नकी यानी साफ सुथरी, तर्जुमा होगा हवा साफ सुथरी है। ये तो था मुब्तदा भी वाहिद और उसी खबर भी वाहिद। आप देखिए यहाँ पर जो है तस्निया के बारे में बता रहे हैं, अल मिनज़दतानी जमीलतानी, मिनज़द कहते हैं डेस्क को, तो मिनज़दतानी दो डेस्क ये मुब्तदा होगा। अब देखिए इसकी खबर भी जो है तस्निया मौनस लाई गई है, जमीलतानी दो खूबसूरत, जमील खूबसूरत।
तो तर्जुमा होगा दोनों डेस्क जमीलतानी खूबसूरत हैं, फातिमतु नजीफतुन, फातिमतु नजीफतुन, फातिमा यानी फातिमा नाम है ये, और ये जो है गैर मुनसरिफ है, और इसमें जो है दो सबब पाए जा रहे हैं, एक तो नाम है और जो है तानिस ताए तानिस है, नजीफतुन यानी पाक साफ सुथरी। तो तर्जुमा होगा फातिमा तो नजीफतुन, फातिमा मुब्तदा, नजीफतुन उसकी खबर, फातिमा साफ सुथरी है। अल जुंदियानी कवियानी सातवें नंबर पर क्या है, अल जुंदियानी कवियानी, जुंदी कहते हैं सिपाही को, कवि कहते हैं ताकतवर को। देखिए दोनों भी जो है तस्निया है, अब मुब्तदा तस्निया है इसलिए खबर भी जो है तस्निया लाई गई है। अल जुंदियानी दो सिपाही, दोनों सिपाही कवियानी ताकतवर हैं। अब आठवें नंबर पर है अल कुज़ातु आदिलून, अल कुज़ात, कुज़ात ये जो है काजी की जमा है, आदिलून इंसाफ करने वाले, अल कुज़ातु आदिलून, अल कुज़ात मुब्तदा, आदिलून उसकी खबर, तर्जुमा होगा काजी इंसाफ करने वाले हैं। अल वर्दतु मुफत्तहतु, अल वर्दा ये मुब्तदा, मुफत्तहा ये उसकी खबर, दोनों में देखिए मुताबिकत, दोनों मुअन्नस है, वर्दा कहते हैं गुलाब के फूल को, मुफत्ता कहते हैं खिले हुए को, तो तर्जुमा होगा गुलाब का फूल खिला हुआ है। अल अजहारु नाजिरत, अल अजहार ये देखिए ये जमा मुकसर है, जमा मुकसर है अल अजहार, तो इसकी खबर जो है क्या लाई जा रही है, मुअन्नस, वाहिद मुअन्नस, तो तर्जुमा होगा फूल नाजिरत, नाजिरत कहते हैं तरोताज़ा को, फूल तरोताज़ा है या खिला हुआ भी कहेंगे इसको, कलियां खिली है ऐसा भी तर्जुमा कर सकते हैं। अलवरकु नाइमुन, अलवरक मुब्तदा, नाइमुन उसकी खबर, वरक यानी पत्ते को भी कहते हैं, कागज़ को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जो है पत्ते का तर्जुमा करेंगे, और नाइम कहते हैं नरम को, तर्जुमा होगा पत्ता नरम है। बारहवें नंबर पर अलहदीकतानी मुस्मिरतानी, मुस्मिरतानी देखिए दोनों भी जो है तस्निया है, अलहदीकतानी ये मुब्तदा, मुस्मिरतानी ये उसकी खबर, तर्जुमा होगा दोनों बाग, मुस्मिरा मुस्मिर कहते हैं फलदार को, अलहदीकतानी मुस्मिरतानी दोनों बाग फलदार हैं। तेरहवें नंबर पर है अलगुरफातु मुज़िआ, अलगुरफातु मुज़िआत, अलगुरफात ये क्या होगा मुब्तदा, मुज़िआत ये उसकी खबर होगी, तो तर्जुमा होगा गुरफात कहते हैं, गुरफात की जमा है ये, गुरफात बहुत सारे कमरे को, और मुज़िआत कहते हैं रोशन को, तो तर्जुमा होगा कमरे रोशन हैं। बारह ते चौदहवें नंबर पर है अलउम्महातु मुशफिकातुन, अलउम्महातु मुशफिकातुन, उम्मत उम्महात जो है ये माओं की जमा है, उम्मन की जमा उम्महात आती है, तो माएँ मुशफिकात मेहरबान हैं, मुशफिक का मायने होता है मेहरबान, मुशफिका ये मुशफिका से जो है जमा है, मुशफिकात जमा मौना सालिम कहते हैं उसको, अलउम्महातु मुशफिकातान मुशफिकात माए मेहरबान है। पंद्रहवें नंबर पर है अल मुअल्लिमूना जालिसूना, मुअल्लिम ये जो है मुअल्लिमून, मुअल्लिम की जमा है, जमा मुज़क्कर सालिम, जालिसूना ये उसी तरह जो है जमा जो है उसकी खबर लाई जा रही है, अल मुअल्लिमून मुब्तदा, जालिसून उसकी खबर, तो तर्जुमा होगा असातेज़ा बैठे हैं। अर्रसूलु सादिकून, अर्रसूलु सादिकून, रसूल या रसूल की जमा है, सादिकून ये उसकी खबर है, रसूल सच्चे हैं। तमरी नंबर 30, खाली जगहें पूर करो, अल कमारू, अब इसकी खबर जो है हमें लाना है, तो हम इसकी खबर लाएंगे बाजिग, रोशन है तुलु है, अल कमारू बाजिग, कमर
चांद तुलू है। अन्नुजूम, देखिए अन्नुजूम ये मुब्तदा होगा और सबसे पहले हम देखेंगे वाहिद है, जमा है, तस्निया है। अगर वाहिद है तो कौन सा, मुजक्कर है या मौनस है। जमा है तो देखेंगे क्या है, कौन सी है, जमा सालिम है का मुकसर है, सालिम है तो कौन सी है। तो यहाँ पे अन्नुजूम सबसे पहले तो ये देखेंगे ये जो है नजमुन की जमा है और ये जो है जमा मुकसर है और गैर आकिल की जमा है। तो इसकी सिफत वाहिद मौनस लाएंगे तो इसकी खबर लाएंगे मुतलालियत, मुतलालिया यानी जगमगाने वाले को कहते हैं, जगमगा रहे हैं। तो होगा अन्नुजूम मुतलालिया के सितारे जगमगा रहे हैं, तर्जुमा ऐसा होगा। अब तीन नंबर पर है अलहदीकतु। अब हदीकतु या मुअन्नस है तो इसकी खबर भी क्या लाएंगे, मुअन्नस लाएंगे। अलहदीकतु मुसमिरतुन, मुसमिरा कहते हैं फला हुआ। अलहदीकतु मुसमिरतुन। चौथे नंबर पर है अशजरतानी। देखिए ये जो है तस्निया, मौनस की तस्निया है, शजरत थे, शजरत तानी हुआ। तो अब इसकी खबर भी क्या लाएंगे, मौनस ही लाएंगे और तस्निया लाएंगे। तो इसकी तस्निया हम लाएंगे शाइकतानी। शाइकत कहते हैं कांटेदार को। शजरतानी दोनों दरख्त, शाइकतानी कांटेदार हैं। अल अबवाबु, पांचवें नंबर पर अल अबवाबु ये जमा मुकसर है इसलिए इसकी खबर जो है हम लाएंगे वाहिद मुहन्नस। तो लाएंगे मफ्तुहत, अल अबवाबु मफ्तुहा, मफ्तुहतुन, अल अबवाबु मफ्तुहतुन। मफ्तुहा कहते हैं खुले हुए को। अबवाब ये बाप की जमा यानी दरवाजे, तर्जुमा होगा दरवाजे खुले हैं। छठे नंबर पर है नवाफिज। क्या है छठे नंबर पर, नवाफिज। नवाफिज ये नाफिज की जमा है जिसका मायने होता है खिड़की। तो नवाफिजु ये जमा मुकसर है तो इसका तर्जुमा होगा खिड़कियाँ। और कायदा ये है कि जमा मुकसर है तो उसकी खबर जो है हम लाएंगे वाइद मौनस। तो तर्जुमा होगा अन नवाफिजु मुगलकत, मुगलकतुन। अन नवाफिजु मुगलकतुन, मुगलकत कहते हैं बंद को। तो तर्जुमा होगा अन नवाफिजु मुगलकतुन, खिड़कियाँ बंद हैं। आठवें नंबर पर है अज़ैफानी, ये मुब्तदा है। अब इसकी खबर जो है हम क्या बनाएंगे, सबसे पहले तो देखेंगे क्या है ये जो है तस्निया है मुजक्कर का, मुजक्कर तस्निया है ये, तो इसकी सिफत भी क्या लाएंगे, मुजक्कर तस्निया। तो इसकी ये इसकी खबर लाएंगे राहिलान, अज़ैफानी राहिलानी। राहिल कहते हैं कूच करने को, राहिलान कूच करने वाले हैं। अज़ैफानी राहिलानी दोनों मेहमान कूच कर रहे हैं, इस तरह तर्जुमा बेहतर होगा। दसवें नंबर पर है अत्तिलमिजात, अत्तिलमिजात, अत्तलमिजातु, असल में होना तो चाहिए तलामिजु, खैर अत्तलमिजातु, अत्तिलमिजातु होना चाहिए, ये यहाँ पर जो है गलती हुई है। अत्तिलमिजातु ये मुब्तदा, अब इसे खबर जो है हम कह रहे हैं ज़कियात, क्योंकि ये मौनस सालिम है, जमा मौनस सालिम है तो इसकी जमा भी हम मौनस सालिम ही लाएंगे। अत्तिलमिजातु ज़कियातु, तिलमिजात तालिबात, ज़कियात ज़हीन। तर्जुमा होगा अत्तिलमिजातु ज़कियातुन, तालिबा ज़हीन है। ग्यारहवें नंबर पर है सबिया। सबिया कहते हैं बच्ची को। असबिया, असबियतु ये मौनस है इसलिए इसकी जमा, इसकी खबर भी जो है हम मौनस लाएंगे। तो नाइमत लाएंगे इसकी खबर, नाइमतुन सोई हुई है। असबियतु नाइमतुन, बच्ची सो रही है। बारहवें नंबर पर है अलमुसाफिरून,
देखिए जमा है वो भी मुजक्कर सालिम की, तो इसकी सिफत इसकी खबर भी जो है मुजक्कर सालिम ही लाएंगे। अल मुसाफिरूना खादिमूना, खादिम का मायने होता है ये कलम वाले हाफ से है, तो खादिम का मायने होता है वापस आना, वापस आने वाले। तो तर्जुमा होगा अल मुसाफिरूना खादिमूना, मुसाफिर वापस आ रहे हैं। अब तमरी नंबर 31 है, खाली जगह पूर करो। अब जो है हमें खबर दी गई है उसके हिसाब से हमें जो है मुब्तदा लाना है। तो देखिए नाइमुन, नाइम का मायने होता है नर्म। तो अब इसकी ये सबसे पहले तो देखिए ये वाहिद है, तस्निया है, जमा है, तो ये वाहिद है। अब फिर देखेंगे मुजक्कर है या मौनस, तो ये मुजक्कर है, तो इसकी मुब्तदा भी क्या लाएंगे, वाहिद मुजक्कर। तो हम इस्तेमाल करेंगे अलफिराश, क्या इस्तेमाल करेंगे अलफिराश, तो होगा अलफिराशु नाइमुन, बिस्तर नरम है। नंबर 2 पर है बासीमत, बासीमत, बासीमतुन इसका मायने होता है खिला हुआ। तो बासीमा तो सबसे पहले देखिए मुजक्कर है मौनस, तो ताए तानिस आ रही है, ये जो है मौनस होने पर दलालत करती है। और देखिए वाहिद है, तस्निया जमा है, तो ये एक ही है, ये वाहिद है, तो इसकी इसका मुब्तदा भी क्या लाएंगे, वाहिद मौनस। तो हम लाएंगे अलवरदतु यानी गुलाब, अलवरदतु बासीमतुन, गुलाब का फूल खिला हुआ है। 13वें नंबर पर है तवीलानी, तवीलानी ये जो है दोनों भी मुजक्कर भी, ये तवीलानी मुजक्कर हैं और तस्निया भी है, तो इसका मुब्तदा भी जो क्या लाएंगे, तस्निया, मुजक्कर तस्निया का, तो होगा अमूदा, अल अमूदानी तवीलानी, अलिफ लाम की लाज भी लाएंगे, ये भी याद रखना हमेशा कि मुब्तदा मारफा होगा और अलिफ लाम उस पर कंपलसरी होगा। तो तर्जुमा होगा अल अमूदानी तवीलानी, दोनों सुतून लंबे हैं। फिर 4वें नंबर पर है ममलूआतानी, देखिए ये भी तस्निया है और मौनस है, कैसा पहचाना, ताए तानी से, ममलूआत था तो जब इसको तस्निया बनाया गया तो ममलूआत तानी हुआ। तो इसकी खब इसका मुब्तदा क्या कैसा बनाएंगे, मारेफा के साथ में क्या होना चाहिए, वो तस्निया भी होना चाहिए और मौनस भी होना चाहिए, तो बनाएंगे दवा तानी से इस्तेमाल करेंगे हम, दवात के मायने होता है दवात। तो हमें जब तस्निया बनाना तो होगा अ दवा तानी ममलूआतानी, दोनों दवातें भरी हैं। फिर 5वें नंबर पर है मसरूरूना खुश, मसरूर के मायने होते हैं खुश हैं, ये जो है जमा मुअन्नस सालिम, ये जमा मुजक्कर सालिम है, तो इसके लिए हम लाएंगे अतफाल का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, अल अतफालु मसरूरूना, अल अतफालु मसरूर मसरूरूना। 6वें नंबर पर है शामिखात, शामिख का मायने होता है ऊंचे, शामिखात ये जो है जमा मुअन्नस सालिम है, इसलिए इसकी मुब्तदा जो लाएंगे जिबाल लाएंगे, जमा मुकस्सर, तो तर्जुमा होगा अल जिबालु शामिखात। 7वें नंबर पर हैं, उसका तर्जुमा क्या होगा, अल जिबालु शामिखात, पहाड़ ऊंचे हैं। 7वें नंबर पर है मुतलालिया, मुतलालियत ये कहते हैं जगमगाने को, चमक रहे हैं, तो इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे अन्नुजूम, तर्जुमा होगा अन्नुजूमु मुतलालियात, मुतलालियातुन, सितारे चमक रहे हैं। 8वें नंबर पर है खजरा, खजरा का मायने होता है सब्ज, और इसका मुब्तदा लाएंगे अशजरतु, अशजरतु खजराउ, दरख सब्ज हैं। फिर उसके बाद है नाइमतुन, नाइमतुन है इसलिए इसकी मुब्तदा क्या लाएंगे, अलबिंतु लाएंगे, तो होगा अलबिंतु नाइमतुन, बच्ची सो रही है। 10वें नंबर पर है मोजी, मोजी अतानी, इसका मायने होता है रोशन है, और ये दोनों जो है मौनस तस्निया पर दलालत कर रहे हैं, ये मोजियात जो है मोजियातानी मौनस पर दलालत कर रहा है, तस्निया पर दलालत कर रहा है, तो हम इसके लिए लाएंगे अलगुरफतानी मोजियातानी, क्या लाएंगे, अलगुरफतानी मोजियातानी, दोनों कमरे रोशन हैं।
ग्यारहवें नंबर पर है मुसाफिरात, मुसाफिरात। तो इसके लिए लाएंगे अन्निसा, अन्निसाउ मुसाफिरातुन, औरतें मुसाफिर हैं, सफ़र पर निकली निकल रही हैं। बारहवें नंबर पर है मुकरमून, इसके लिए लाएंगे अशुयोख, तर्जुमा होगा अशुयोख मुकरमून, बुज़ुर्ग मुअज़्ज़िज़ हैं, काबिल एहतराम हैं। तो आज का हम सबक यहीं पे ख़त्म करते हैं, बहुत बड़ा तवील सबक हो जाएगा। कल इंशाल्लाह तमरी नंबर 32 पढ़ेंगे।